नमस्कार साथियों, देखिए आज की वीडियो CGL 2024 Tier 2 एग्ज़ाम को लेकर है। टाइपिंग की आपकी कट ऑफ कितनी जाएगी, कितना आपका मिनिमम क्राइटेरिया है। DEST यानी कि डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट और आपका CPT यानी कि कॉमन प्रोफिशिएंसी टेस्ट, इसको लेकर हम एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं कल, तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब मेन चीज़ ये आती है कि हमने मिनिमम क्राइटेरिया तो हमने देख लिया कि DEST का डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट, क्योंकि मिनिमम क्राइटेरिया आपका था UR का 20% था। कितना था यहाँ पर अगर हम देखें तो UR का 20% था, OBC WS का 25% था और SC ST ETC इसका 30% था। ठीक है, ये हमने देखा। लेकिन ये आपकी CPT पोस्ट के लिए है, यानी कि कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी कॉमन प्रोफिशिएंसी टेस्ट का ये मिनिमम क्राइटेरिया था। लेकिन कुछ ऐसी पोस्ट हैं जिनको लेकर हम जानने वाले हैं कि कौन कौन सी पोस्ट हैं जिनमें मेनली आपका फोकस आपकी टाइपिंग को लेकर होता है, जहाँ टाइपिंग की कट ऑफ लगती है अलग से। तो ऐसी कौन कौन सी पोस्ट हैं वो हम वीडियो के माध्यम से देखने वाले हैं। तो दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन और आपका आफ्टर नॉर्मलाइजेशन आपकी Tier 2 मेंस एग्ज़ाम की कट ऑफ कितनी जाने वाली है उसका वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं। उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपके एंड स्क्रीन में यानी कि वीडियो के लास्ट में, और कार्ड्स में यानी कि आई बटन पर आपके वीडियो के राइट साइड में आ रहा होगा ऊपर की साइड, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो CPT पोस्ट के लिए तो मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया 20, 25 और 30% है। लेकिन जो आपके डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट जो है आपका, इसके लिए जो आपकी कट ऑफ 2023 में गई थी वो थी आपकी UR में आपका 5%, OBC WS में आपका 7%, SC ST इसमें आपका 7%। ये मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया आपका गया था कट ऑफ के आधार पे। तो ये स्पेशली आपकी टाइपिंग वाली पोस्ट है, यानी कि हायर टाइपिंग इसमें मांगते हैं। ठीक है, हायर टाइपिंग इसमें मांगते हैं। अब पोस्ट कौन कौन सी होती हैं, जैसे आपकी एग्जामिनर आपकी होगी, कितनी पोस्ट हैं वो भी हम देखने वाले हैं। एग्जामिनर आपकी जो पोस्ट है, एग्जामिनर हमने एग्जामिनर बोल दिया, माइनर अलग होता है। एग्जामिनर की जो पोस्ट है आपकी वो आपकी CBIC में, एग्जामिनर की CBIC में आपकी 145 सीटें हैं टोटल। ASO MEA में आपकी कितनी सीटें हैं टोटल? 181। ठीक है, PO यानी कि यहाँ पर PO की पोस्ट आपकी CBIC में कितनी है? 340। ओके, GST इंस्पेक्टर की आपकी 2644 पोस्ट हैं आपकी टोटल। ओके, इसके बाद ASO CSS इसकी जो पोस्ट हैं वो आपकी 1433 पोस्ट है। ओके, इसके बाद ASO AFHQ इसकी जो पोस्ट हैं वो आपकी 19 है। ओके, इसके बाद असिस्टेंट की जो पोस्ट है, असिस्टेंट, ठीक है, IMD में 13 है। मिनिस्ट्री ऑफ माइंस, ठीक है, इसमें आपकी 54 पोस्ट है असिस्टेंट की। इसके बाद एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट EA यानी कि एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की जो पोस्ट हैं वो 111 है। ओके, इसके बाद पोस्टल असिस्टेंट यानी कि PA की जो पोस्ट है पोस्ट ऑफिस में 4098 पोस्ट है। कितनी है? 4098 पोस्ट है। इसके बाद इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में TA का इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में 2256 पोस्ट हैं टोटल। ठीक है, टैक्स असिस्टेंट की। इसके बाद TA CBIC में आपकी
1620 पोस्ट हैं। और CBN यानी कि नारकोटिक्स में, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स में आपकी UDC अपर डिवीज़न क्लर्क की आपकी CBN में कितनी पोस्ट हैं? 40 पोस्ट हैं। ये वो वाली पोस्ट हैं जिसमें हायर आपकी टाइपिंग मांगी गई है, जिसमें मिनिमम जो है 2023 में UR की 5% और आपकी OBC SC ST EWS इसकी 7% और OH PH HH PWD इसकी 10% कट ऑफ गई थी, 10% एरर की। तो टोटल आपकी जो पोस्ट है DEST में CPT पोस्ट नहीं, CPT नॉर्मल है कि वहाँ आपका नॉर्मली इतना है कि हाँ आपको आनी चाहिए टाइपिंग, लेकिन यहाँ पर टाइपिंग में जो है हायर टाइपिंग मांगी गई है। ठीक है, यहाँ पर आपकी जो है अगर देखा जाए टोटल जो सीटें हैं 12,974 जो सीटें हैं टोटल ऐसी हैं जो आपकी हायर टाइपिंग के साथ इसकी मेरिट लिस्ट जाने वाली है दोस्तों। तो खास करके इस चीज़ का ध्यान रखें आप कि टाइपिंग जिनकी अब 31 जनवरी को भी होने वाली है, जो 18 जनवरी का सेकेंड शिफ्ट का एग्ज़ाम टाइपिंग का कैंसिल करके 31 जनवरी को शिफ्ट कर दिया। तो ऐसे में टाइपिंग बहुत मेन चीज़ है। यहाँ पर इन वाली पोस्ट के लिए 12,974 पोस्ट ऐसी हैं, अभी तक टेंटेटिव पोस्ट ऐसी हैं जिनके लिए टाइपिंग बहुत मायने रखती है। तो खास करके इस चीज़ का आप ध्यान जरूर रखें। ओके, बाकी कोई भी डाउट, कोई भी अगर कुछ क्वेरी अगर रह गई हो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।